आसन्तु जानिबा शुखिला काश पाई घरोई उपचार एवं प्रतिकार। जेतेबेले हठात उच्च स्वर सहित फुसफुसरू वायु बाहर को आसे एहाकू काश कहुए। शरीरर वायुपथरे जमा होइतिबा कौनसी असुविधाजनक पदार्थ को बाहर करिवार यह प्राकृतिक प्रतिक्रिया। काश प्रायतः थंडा किंबा फ्लूरे पीड़ित लोकमानंकु होइथाए। काश मध्य शुष्क एवं कुंचित किंबा कफ होई पारे। जदि आपण शुखिला काश को सठिक भाव में चिकित्सा न करंती तेबे अनेक समस्या मध्य उपजी पारे। तेणु शुखिला काश को संपूर्ण चिकित्सा करने अत्यंत गुरुत्वपूर्ण। किछि घरोई उपचार साहाय्य आपण शुखिला काश को मध्य रोकी पारिबे। एही घरोई उपचार साहाय्य आपण किछि दिन मध्यरे शुखिला काशरू आराम पाई पारिबे। शुखिला काश पाई महू हेउछि सर्वोत्तम घरोई उपचार। एक अध्ययन अनुसार यह औषध अपेक्षा शुखिला काश पाई महू बहुत भल। महूरे आंटीबैक्टेरियल गुण अच्छी। यह शुखिला काशरे सृष्टि हेउथिबा बैक्टेरिया को मारी दिए। यार आंटीऑक्सीडेंट गुण फुला को मध्य भल करे एवं रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाई थाए। महू को किपरि व्यवहार करिवे एवं यार सामग्री कौन कौन रही थाए। प्रथमटी है गोटे चामच महू, द्वितीयटी है गोटे चामच अदा रस, तृतीयटी है गोटे चामच डालिंब रस। यही तीनोटी जिनिस को भल भाव मिसई दिंतु। वर्तमान यही मिश्रणर 1 चामच खातु। यही मिश्रण को दिन को 2 ରୁ 3 थर खातु। यह व्यतीत आपण दिन को 2 थर 1 बड़ चामच रे 1 चामच महू, 1 कप गरम पानी किंबा हर्बाल चा रे मिसाई मध्य पी पारिबे। ध्यान दियंतु यही प्रतिकार शिशु एवं वयस्क मानक पाई बहुत भल, किंतु 2 वर्षरु कम पिला मानकु महू दियंतु नाही। नमस्कार, जय जगन्नाथ। जदि यह टिप्स आपको भल लगिला ताहेले हम वीडियोटी को लाइक, कमेंट, शेयर निश्चय करेंगे एवं आम चैनल टी जदि सब्सक्राइब करना ताहेले सब्सक्राइब मध्य करदेवे एवं पाखरे थिबा बेल आइकन टाकू क्लिक करदेवे। नमस्कार, जय जगन्नाथ।